नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक कुमार। यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रोकेयर में आप लोगों को स्वागत करता हूं। आज हमारे पास एक हिटाची का इन्वर्टर एसी का पीसीबी आया है, जो कि कस्टमर का कंप्लेन है कि कंप्रेसर नहीं चल रहे। तो चलिए देखते हैं दोस्तों। ये आज हमारे पास एक हिटाची का इन्वर्टर एसी का पीसीबी आया है। कस्टमर का कंप्लेन है कि कंप्रेसर नहीं चल रहा है। तो एक्चुअली इसमें आउटडोर पीसीबी पावर सप्लाई ख़राब था। हाँ, तो हम पावर सप्लाई बना दिए हैं, जिसमें आईसी लगा हुआ है 6A, देख लीजिए 6A169H आईसी का नंबर है। हाँ, ये उड़ा हुआ था। हाँ, उसके बाद दो कैपेसिटर ख़राब था, एक डायोड यहाँ से ख़राब था, ये वाला डायोड ख़राब था, आईसी ख़राब था, कैपेसिटर ये दोनों ख़राब था। हम पावर सप्लाई बना दिए हैं और फ्यूज भी जला हुआ था, यहाँ पे है फ्यूज भी जला हुआ था। हम पावर सप्लाई बना दिए हैं। आज सब हिटाची का हम आउटडोर और इंडोर साइड का एरर कोड देखेंगे। तो पहले देख लेते हैं इसमें क्या क्या है। ये है इंडोर ब्लोअर मोटर जो डीसी है, ये उसका डिस्प्ले, और यहाँ पे दो सेंसर, एक कॉइल सेंसर, ये रूम सेंसर, एक कॉइल सेंसर। और आउटडोर साइड में एक हमारा कॉइल सेंसर है, जो हमारा डिस्चार्ज में लगता है, कंप्रेसर का डिस्चार्ज में, और एक सक्शन में लगता है ये। और ये हमारा एक्सपेंशन वाल्व, ये हमारा रिएक्टर कॉइल, ये आउटडोर मोटर, और ये हमारे पास स्टैंड बाई में है कंप्रेसर। हम आज इसको चालू करेंगे और एरर कोड निकालेंगे। उसके बाद हम एक ये बनाए हैं ऑप्शनल, अगर आपके पास नहीं है कंप्रेसर तो इसको लगा के आप कैसे चालू कर सकते हो। तो आज इसको चालू करके देखेंगे लगा के। तो पहले चलिए हम पीसीबी को चालू करके एक एक करके एरर कोड देख लेते हैं। हम पीसीबी को चालू कर दिए हैं, अभी रिमोट से ऑन करेंगे। ये हमारा चालू हो गया है इंडोर। पहले हम एक बार श्योर हो जाते हैं हमारा कंप्रेसर चालू हो रहा है कि नहीं। अभी ये हमारा नॉर्मल ब्लिंक कर रहा है आउटडोर पीसीबी। तो हम एक बार श्योर हो जाते हैं, फिर उसके बाद एक एक करके एरर कोड निकालेंगे। देखिए दोस्तों, ये हमारा आउटडोर मोटर चालू हो गया है, और ये मतलब हमारा पीसीबी ओके हो गया है। हम इंडोर साइड से एक एक सेंसर और मोटर कम्युनिकेशन, और आउटडोर साइड से ऐसे एक एक सेंसर, मोटर और कंप्रेसर डिस्कनेक्ट करके देखेंगे क्या एरर आ रहा है। ओके, तो चलिए बंद करके पीसीबी को एक एक करके डिस्कनेक्ट करते हैं। देख लीजिए दोस्तों, हम यहाँ से रूम सेंसर को डिस्कनेक्ट कर दिए हैं, क्यों नहीं ये कस्टमर का पीसीबी है तो काट नहीं सकते, इसलिए हम डायरेक्ट जैक से निकाल दिए हैं। तो चलिए एक बार पावर दे के चालू करते हैं। हम पावर दे दिए हैं, देख लीजिए
कि इंडोर पीसीबी ऑलरेडी ब्लिंक हो गया है, ग्रीन वाला। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 बार। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। ठीक है, हम एक बार रिमोट से ऑन ऑफ करके देखते हैं क्या हो रहा है। देख लीजिए दोस्तों, ब्लिंक शुरू हो गया, जो कि 9 टाइम्स। ये येलो वाला को बंद कर देता हूँ, फिर ये अच्छे से दिखाई देगा। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। ओके दोस्तों, हमारा मोटर भी चालू नहीं हो रहा है। और आउटडोर अभी नॉर्मल ब्लिंक कर रहा है। तो ठीक है, हम एक बार इसको लगा के कॉइल सेंसर को डिस्कनेक्ट करते हैं, फिर देखते हैं क्या एरर आ रहा है। देख लीजिए दोस्तों, ये हम कॉइल सेंसर को डिस्कनेक्ट कर दिए हैं। ये तो चलिए पावर देके चालू करते हैं। देख लीजिए दोस्तों, ब्लिंक करना शुरू हो गया है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। मतलब हिटाची में ये मॉडल में दोनों सेंसर के लिए 9 बार ब्लिंक करेगा। हम इसको लगा के ब्लोअर मोटर को निकाल के देखते हैं क्या एरर आता है। हाँ, तो चलिए बंद करते हैं पीसीबी को। दोस्तों, ये हम निकाल दिया है ब्लोअर मोटर यहाँ से। तो चलिए एक बार चालू करते हैं। चालू हो गया पीसीबी। एक बार रिमोट से ऑफ ऑन करते हैं। देख लेते हैं, आउटडोर मोटर चालू हो गया और कंप्रेसर चालू हो गया, लेकिन एरर नहीं आ रहा। देखते हैं। देख लीजिए दोस्तों, कंप्रेसर बंद हो गया, मोटर भी धीरे धीरे स्लो हो रहा है। हम देख लेते हैं इंडोर में हमारा क्या एरर आ रहा है। देख लीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 टाइम्स ब्लिंकिंग इंडोर ब्लोअर मोटर के लिए, पर्टिकुलर ये वाला मॉडल है। तो ठीक है, हम मोटर को लगा के एक बार कम्युनिकेशन वायर को निकाल के देखते हैं क्या एरर आ रहा है। ये हम कम्युनिकेशन को निकाल दिए हैं दोस्तों। देख लीजिए यहाँ से, ये वाला जैक से। ये आउटडोर साइड भी देख लीजिए, यहाँ से हम निकाल दिए हैं। तो एक बार पावर दे के देखते हैं हमारा इंडोर में और आउटडोर में क्या एरर आता है। पावर दे दिया है, रिमोट से एक बार ऑन ऑफ करते हैं। देख लीजिए, ये हमारा आउटडोर में ब्लिंक स्टार्ट हो गया है। वन 2 3 4 5 6 7 8 9। ओके, हम आउटडोर का एरर कोड चार्ट से देख लेते हैं एक बार। यहाँ देख लीजिए दोस्तों, 9 टाइम्स ब्लिंकिंग कम्युनिकेशन एरर। देख लीजिए टोटल एरर कोड। तो चलिए देखते हैं, आउटडोर में तो दे दिया 9 टाइम्स, इंडोर में क्या दे रहा है। देख लीजिए दोस्तों, ये इंडोर में भी हमारा ब्लिंक शुरू हो गया है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। मतलब इंडोर में 12 टाइम्स ब्लिंक करेगा और आउटडोर में 9 टाइम्स 9 बार ब्लिंक करेगा। तब ये हमारा हिटाची में कम्युनिकेशन के लिए।
तो चलिए कम्युनिकेशन लगा के हम आउटडोर का एक एक सेंसर निकाल के देखते हैं क्या एरर आ रहा है। ठीक है दोस्तों हम कम्युनिकेशन को कनेक्ट कर दिए हैं। ये देख लीजिए, इंडोर साइड, ये आउटडोर साइड, और ये हम एक सेंसर निकाल दिए हैं यहाँ से। तो चलिए चालू करके देखते हैं क्या एरर आता है। देख लीजिए, ये उसका सेंसर यहाँ रख देते हैं। ब्लोअर मोटर चालू हो गया है, अभी ये नॉर्मल ब्लिंक कर रहा है। दोस्तों देख लीजिए, ये हमारा ब्लिंक होना शुरू हो गया है। तो एक बार गिनती करते हैं, 1 2 3 4 5 6 7, 7 बार ये ब्लिंक कर रहा है, 7 टाइम्स। तो हम एक बार चार्ट से देख लेते हैं 7 टाइम्स के लिए क्या है। देख लीजिए, थर्मिस्टर अब नॉर्मल। देखिए, और थर्मिस्टर के लिए नहीं दिया है। तो इंडोर तरफ जैसे एक एरर है दोनों सेंसर के लिए, यहाँ पे भी होगा आउटडोर में। तो हम दूसरा को निकाल के नहीं देखेंगे, हम डायरेक्ट एक्सपेंशन वाल्व को निकाल के देखेंगे उसके लिए क्या एरर आता है। ठीक है दोस्तों, तो ये सेंसर को हम लगा देते हैं। ये सेंसर को हम लगा देते हैं, फिर एक्सपेंशन वाल्व को डिस्कनेक्ट करते हैं। दोस्तों ये दोनों सेंसर हम लगा दिए हैं, ये देख लीजिए। और ये यहाँ से हम एक्सपेंशन वाल्व को निकाल दिए हैं। ये देखिए, ये है। तो चलिए एक बार चालू करते हैं, देखते हैं क्या पोजीशन है। हमारा इंडोर ब्लोअर मोटर चालू हो गया है और आउटडोर अभी नॉर्मल ब्लिंक कर रहा है। तो देखते हैं क्या एरर आता है। देखिए दोस्तों, ये हमारा आउटडोर मोटर और ये कंप्रेसर चालू हो गया है। चालू हो गया है, जबकि अभी तक एरर नहीं आया है। तो देखते हैं दोस्तों। देखिए, कंप्रेसर चलना कम से कम 10 से 15 मिनट हो गया है, जबकि हमारा एरर कुछ बता नहीं रहा है। तो मेरे मानना एक्सपेंशन डिवाइस के लिए यहाँ पे कुछ नहीं होगा एरर। एक बार हम एरर कोड चार्ट देख लेते हैं। देख लीजिए, इसमें कहीं पे भी एक्सपेंशन वाल्व के लिए नहीं है। तो चलिए हम एक्सपेंशन वाल्व को लगा के एक बार आउटडोर फैन मोटर को डिस्कनेक्ट करते हैं, क्या एरर आता है देखते हैं। देखिए दोस्तों, ये हम एक्सपेंशन वाल्व को कनेक्ट कर दिए हैं। ये वाला उसका जैक है। हम अभी आउटडोर मोटर को यहाँ से डिस्कनेक्ट करेंगे। तो चलिए डिस्कनेक्ट करते हैं। देख लीजिए दोस्तों, हम डिस्कनेक्ट कर दिए हैं। तो चलिए चालू करते हैं। देख लीजिए, हमारा इंडोर चालू हो गया है। देखते हैं आउटडोर में क्या एरर आ रहा है। दोस्तों ये हमारा कंप्रेसर चालू हो गया है। देखते हैं हमारा अभी नॉर्मल में है, हमारा एरर क्या आता है। ये देखिए दोस्तों, अब ब्लिंक होना चालू हो गया है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 टाइम्स कर रहा है। तो हम एक बार एरर कोड चार्ट से देख लेते हैं। 12 टाइम्स आउटडोर फैन स्टॉप या लॉक। ठीक है दोस्तों, हम अभी फैन को कनेक्शन करके कंप्रेसर को डिस्कनेक्ट करके देखते हैं क्या एरर आता है। दोस्तों हम आउटडोर फैन मोटर को कनेक्शन कर दिए हैं और कंप्रेसर को डिस्कनेक्ट कर दिए हैं। ये देख लीजिए,
ये है। तो चलिए एक बार चालू करके देखते हैं हमारा कंप्रेसर के लिए क्या एरर आता है। चालू कर दिए हैं हम, इंडोर ब्लोअर मोटर चालू हो गया। देखिए दोस्तों, हमारा आउटडोर पीसी भी चालू हो गया है और ये हमारा ब्लिंक करना भी चालू हो गया है। देख लीजिए 1 2 3 4, 1 2 3 4। तो चलिए हम एक बार एरर कोड चार्ट से देख लेते हैं 4 टाइम ब्लिंक के लिए क्या है हमारा एरर। देख लीजिए दोस्तों, 4 टाइम स्विचिंग फेलोर, कंप्रेसर इंसुलेशन एंड परफॉर्म सेल्फ चेक टेस्टिंग, जो कि हमारा कंप्रेसर डिस्कनेक्ट है। तो ठीक है, ये कंप्रेसर के जगह में हम आज इसको चेक करेंगे। UVW हम एक बनाए हैं, तो चलिए इसको कनेक्शन करके देखते हैं हमारा रिजल्ट क्या होता है। दोस्तों, हमारा ये लेफ़्ट साइड से हमारा UVW स्टार्ट होता है, तो हम 2 वायर को कनेक्शन कर दिए हैं। रेड को भी कर लेते हैं। देख लीजिए हम UVW कनेक्शन कर दिए हैं और ये हमारा कंप्रेसर डिस्कनेक्ट है पहले से। तो चलिए हम एक बार चालू करते हैं। देखिए हमारा आउटडोर पीसी इंडोर पीसी भी चालू हो गया है, ब्लोअर मोटर भी चालू हो गया है, जबकि हमारा आउटडोर पीसी भी नॉर्मल ब्लिंक कर रहा है। देख लीजिए दोस्तों, ये हमारा मॉड्यूल चालू हो गया है। आप इसी को कोई भी इन्वर्टर एसी हो, इन्वर्टर फ्रिज हो या इन्वर्टर वॉशिंग मशीन में यूज कर सकते हो। बहुत बढ़िया सर्किट है। ये मॉड्यूल हमारा सक्सेसफुल हो गया है। हाँ, मैं इस सर्किट को इसीलिए आप लोगों को दे रहा हूँ कि हर किसी टेक्नीशियन के पास ऑप्शनली नहीं होगा कंप्रेसर, तो उसी जगह पे ये सर्किट आप लगा के पीसी को चेक करवा सकते हो। और मुझे बहुत सारे दोस्त लोग वो छोटा छोटा जो सर्किट बना के मैं डालता हूँ, वीडियो बनाता हूँ, उसके बारे में पूछ रहे थे। तो इसके बाद जो वीडियो आएगा ना, वो जितना सर्किट का वीडियो मैं अभी तक बनाया हूँ, जैसे कि सैमसंग पीसीबी में और एसी ब्लोअर मोटर के लिए सर्किट और ये सब का एक अच्छा सा वीडियो बनाएंगे नेक्स्ट में। तो दोस्तों, ये सर्किट तो हमारा कंप्लीट हो गया, पीसीबी हमारा बन गया। तो आज के लिए उतना ही। ओके, बाय बाय।